आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं एलईडी टीवी के साउंड प्रॉब्लम के बारे में। जी हाँ दोस्तों, काफ़ी सारे जो हमारे सब्सक्राइबर है या फिर ग्राहक है वो हमें फ़ोन करके या फिर कमेंट करके ये पूछते हैं कि जो हमारी एलईडी टीवी है उसके अंदर पिक्चर तो आ रही है लेकिन जो साउंड है वो बिल्कुल भी नहीं आ रहा है, जो आवाज़ है वो बिल्कुल भी नहीं आ रही है। उसका क्या कारण है? ठीक है, तो गाइस इस वीडियो के अंदर मैं आपको एक सेटिंग्स बताने वाला हूँ जो कि दोस्तों काफ़ी सारी जो सेटिंग्स होती हैं उसकी वजह से जो आपका एलईडी टीवी के स्पीकर होते हैं वो बंद हो जाते हैं। ठीक है, अगर आपका जो स्पीकर है वो बंद हो जाते हैं तो मैं आपको चालू करना दिखाने वाला हूँ इस वीडियो के साथ में। ठीक है, तो गाइस काफ़ी सारे एलईडी टीवी के अंदर ये प्रॉब्लम हो जाती है, काफ़ी बार सेटिंग्स बिगड़ने की वजह से भी आपका स्पीकर है वो बंद हो जाते हैं। ठीक है, तो वो कहते हैं कि हम अपने रिमोट कंट्रोल से एलईडी टीवी की स्पीकर की जो आवाज़ है वो बजाते हैं लेकिन आवाज़ बढ़ती ही नहीं है। जो बटन प्रेस करते हैं उसके बाद में भी आवाज़ नहीं बढ़ती है, तो उसका मेन कारण ये होता है या तो आपके स्पीकर ख़राब हो जाते हैं या फिर आपकी जो सेटिंग्स होती हैं स्पीकर की वो आपके रिमोट से बंद हो जाती है। ठीक है, तो चलिए गाइस वीडियो को शुरू करते हैं। और गाइस शुरू करने से पहले आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो एसके डीटीएच चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। ठीक है, ताकि आपको ऐसे ही नॉलेज वाली वीडियो मिलती रहे। ठीक है, तो गाइस मैं बात करता हूँ, आज हमारे पास में एलजी टीवी है। ठीक है, एलजी की टीवी है, एलईडी टीवी है। तो अब आप देख सकते हैं ये वॉल्यूम प्लस और माइनस में प्रेस करके दिखा देना। ठीक है, तो यहाँ पर आप नीचे देख सकते हैं एक लाइट है ब्लिंक हो रही है। ठीक है, यहाँ पर आप देखिए ये जो नीचे है लाइट यहाँ पर ये ब्लिंक हो रही है। ठीक है, लेकिन जो वॉइस है वो बिल्कुल भी नहीं आ रही। ये देखिए मैं प्लस और माइनस करता हूँ लेकिन फिर भी आप देख सकते हैं इसकी जो आवाज़ है वो बिल्कुल ही यहाँ पर नहीं शो हो रही है। जी ठीक है, वॉल्यूम बिल्कुल भी शो नहीं हो रहा है क्योंकि जो स्पीकर है वो यहाँ सेटिंग से बंद कर दिए गए। ठीक है, तो काफ़ी सारे ये होते हैं कि जो स्पीकर रहते हैं वो ऑटोमेटिकली बंद हो जाते हैं या फिर किसी रिमोट की वजह से बच्चे की वजह से बच्चे भी कुछ ऐसी सेटिंग्स को बिगाड़ देते हैं। ठीक है, तो आपको क्या करना होगा, मेरे पास में एलजी टीवी है। ठीक है, तो आप अपने किसी भी एलईडी टीवी के अंदर ये सेटिंग्स का ऑप्शन आप देख सकते हैं, उसके अंदर साउंड आपको सर्च कर लेना। ठीक है, तो मैं यहाँ पे सेटिंग्स वाले बटन को दबा देता हूँ। ठीक है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं एलजी टीवी के अंदर कुछ इस प्रकार के इंटरफेस देखने को मिलता है। ठीक है, तो अब हम क्या करते हैं, यहाँ पर जो ऑडियो का सेक्शन है इस पर हम जाते हैं, यहाँ पर ओके कर देते हैं। ठीक है, तो अब गाइस आप देख सकते हैं यहाँ पे जो ऑडियो का सेक्शन है यहाँ पर आप देख सकते हैं टीवी स्पीकर यहाँ पर लिखा हुआ है ऑफ। ठीक है, तो यहाँ पर ये ऑफ हो चुका है, उसकी वजह से क्या हुआ, जो हमारे स्पीकर की जो स्पीकर है बिल्कुल भी आवाज़ नहीं करते। ठीक है, कोई भी तरह का साउंड नहीं आता। ठीक है, तो आपको क्या करना होगा, यहाँ पे ओके प्रेस करना है, उसके बाद में यहाँ पे जो ऑन है ऑन कर देना। ठीक है, तो गाइस यहाँ पर ऑन हो चुका है और आप सभी भी ये जो फंक्शन है ये देख सकते हैं आप कार्य करने लग गए। ठीक है, ये सभी है वो यहाँ पे ओपन हो चुके हैं। ठीक है, अब आपको एग्जिट कर देना, बैक हो जाना। ठीक है, अब मैं आपको दिखा देता हूँ। ठीक है, ये देखिए आप यहाँ पे जब हम प्लस माइनस वॉल्यूम को करते हैं तो यहाँ पे आवाज़ आपके सामने दिख रही है। ठीक है, अब आप किसी भी तरह की एलईडी टीवी के साथ में कनेक्ट कीजिए, लैपटॉप को कीजिए या फिर सेटो बॉक्स को कीजिए। ठीक है, आपकी एकदम साउंड की जो प्रॉब्लम है वो यहाँ पर दूर हो जाएगी। ठीक है, हालांकि दोस्तों आपकी जो प्रॉब्लम सेटिंग्स के बारे में थी तो यहाँ पे 100% हो जाएगी, लेकिन अगर आपकी स्पीकर की प्रॉब्लम हो जाती है तो गाइस आपको अपने किसी भी दुकानदार या फिर शॉप पे जाकर इस स्पीकर को चेक करवा लेना है। ठीक है, तो गाइस ये वीडियो आज आपको अच्छी लगी है तो चैनल को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। हम मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय। Subscribe now and press the bell icon.